सब्सक्राइब करें अपने यूट्यूब चैनल होम फार्मेसी नॉलेज को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए। बदलते मौसम के साथ जुकाम खांसी आम समस्या है। खांसी एक नेचुरल रिफ्लेक्स है जो आपके लंग्स सुरक्षा करते हैं। खांसने से आपके फेफड़ों की नलियों में छिपी हानिकारक चीज़ें साफ होती है, लेकिन कई बार कफ वायरल इन्फेक्शन जैसे कोल्ड फ्लू से पैदा होते हैं। जहाँ कई बार कफ अपने आप ठीक हो जाते हैं और वहीं कभी कभी आपको कफ के लिए दवा लेनी पड़ती है। सभी कफ एक जैसे नहीं होते, तो दवा भी एक तरह की नहीं हो सकती। सामान्य तौर पर खांसी दो तरह की होती है, कफ या बलगम वाली खांसी जिसे वेट कफ कहते हैं। दूसरी सूखी खांसी जिसे ड्राई कफ कहते हैं। कफ या बलगम वाली खांसी, वेट कफ। अगर आपको कफ वाली खांसी है तो ऐसा कफ सिरप लेना चाहिए जो इस कफ को आपके फेफड़ों से बाहर निकाले और ज़्यादा से ज़्यादा गर्म पानी पिए जिससे बलगम पतला होकर बाहर निकले। वेट कफ सिरप। वेट कफ सिरप के लिए अलग से साल्ट होते हैं जैसे लीवोसल्बुटामोल, ब्रोक्सोल, गुआफिनिसिन। ये कॉम्बिनेशन के साथ होते हैं। गुआफिनिसिन, अमोनियम क्लोराइड ये सांस नली से कफ को हटाते हैं। लीवोसल्बुटामोल, सल्बुटामोल, ट्रबुटालिन ये सभी सांस नली को खोलता है जिससे सांस लेने में आसानी होती है। ब्रोक्सोल, ब्रोमहेक्सिन, सोडियम सिट्रेट यह सभी छाती में दबे बलगम को बाहर निकालते हैं, बलगम को पतला करके और उसे बाहर निकालते हैं। ये सभी वेट कफ के सिरप हैं। एस्कोरिल एलएस, ब्रोजिडेक्स, कोफसील्स, बेनाड्रिल, टस्क्यूएक्स ये सभी वेट कफ के लिए अच्छे रहते हैं। इन सभी के अंदर ये साल्ट होते हैं जो कि वेट कफ को दूर करते हैं। दूसरी है सूखी खांसी जिसे ड्राई कफ के नाम से जाना जाता है। सूखी खांसी के अंदर ये सभी साल्ट होते हैं जैसे डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, क्लोरफेनारामाइन, फिनाइल्फेरिन। इन तीनों के अलग अलग यूज के बारे में जानेंगे। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, इसका काम है कफ को कम करना। यह कफ को बनने से रोकता है। क्लोरफेनारामाइन, यह एलर्जी को दूर करता है, जैसे किसी को खांसी के साथ जुकाम छींके आती हो तो उन्हें दूर करता है। इसके बाद है फिनाइल्फेरिन। फिनाइल्फेरिन बंद नाक को खोलता है। ये सभी सूखी खांसी में प्रयोग ली जाती हैं। टस्क्यूडेक्स, बेनाड्रिल, कोफसील्स, रेक्सकोफ डीएक्स, अस्थाकाइन डीएक्स ये सभी नज़दीकी मेडिकल स्टोर पर आसानी से प्राप्त हो जाती हैं।